In the far west of the country we call India, for centuries have lived professional musicians named the Manganiars. They make a living by singing for the supposedly higher caste patrons on different occasions such as weddings, births and deaths. But with the advent of a world that is more connected than ever before, this dynamic is slightly changing. Mera naam hai Ayush Dinkar and I like to explore ideas around the human condition. In this video series, I am traveling to a village in Rajasthan's Jaisalmer to tell you a story that comes from the heart of India. It's a story about the desert, its inhabitants, and the complexities of their lives. It's a story about music, folklore, and traditions. It's a story about society, privilege, and perspective. And most of all, it's a story about stories. आवुनी पधारो मारे देश जीरे आवुनी पधारो मारी देश आवुनी पधारो मारे देश जीरे आवुनी पधारो मारी देश So this story began about 1.5 years ago, actually, to be precise. I was in Rajasthan for a client shoot, actually, and we were a small team of people. We went to a place called Kanoi, which is near Jaisalmer. Agar aap Jaisalmer gaye hain, to you must be aware of a place called Sam Sand Dunes, jahan par log usually sand dunes dekhne jaate hain. Usse thoda sa pehle ye gaon padta hai, jiska naam hai Kanoi. And there's a community called the Manganiars who live there. And we were supposed to go and, you know, record a few songs with them. Now, I had only heard them in some movie songs or folk songs here and there. But listening to them live, I think it just sort of made me understand and realize that they are great musicians. And given a chance, I should try and go back, come back and try and understand what their life is about. And when I started reading up about them, it sort of opened new horizons for me, actually. And I found out so many interesting things about them. So the idea of this project essentially is to just go out and explore some of those ideas. You know, maybe I will realize by the end of the project why I want to go there. But it's kind of like a calling, you know, it's just something which you do because you just feel like doing it. So I'm quite charged up. The only thing that needs charging now is batteries. Before we move forward, I want to mention that this video is being done in association with a company called Vigo. Vigo compares hundreds of flights and hotel websites and it shows you the cheapest fares. This includes direct flight websites like Indigo, online travel websites like Make My Trip, and also home rentals like Airbnb. Now, I should have gone straight to Jaisalmer and then to Kanoi further up ahead. But I am first heading to Jodhpur instead to meet a man whose name is Kuldeep Kothari. Now, Kuldeep Ji and his father, Komal Ji, who's no more now, but they have been at the forefront of bringing out these communities and introducing them to the world, to rest of India and the Western world. So the reason why we know about them, whatever we know about them, is probably because आज से कई साल पहले कोमल जी यूज़ टू गो आउट एंड ट्रैवल टू डिफरेंट पार्ट्स ऑफ राजस्थान जब सड़कें उतनी अच्छी नहीं थी और ये जो एरियाज हैं ये काफ़ी रिमोट में हुआ करते थे एंड दे वर नॉट यू नो इन द मेन स्ट्रीम वॉट एवर दे आर राइट नाउ बैक इन द डे
Komal Kothari went to these remote areas to document and record the life of the Manganiars. That treasure of the recordings of those stories, interviews and folk songs still exists. And before I go to Jaisalmer, I just want to meet Kuldeep Ji and understand more about it. I had left the concrete jungle behind. The visuals of the flora and fauna still had the sound of engines roaring by on the highway. But the good thing was that I was now in a territory where we could ask people for portrait shots and they would almost never say no. ट्रैवल करते हो और लोगों से फोटोग्राफ के लिए या वीडियो के लिए पूछते हो, इट्स सो इजी टू गेन एक्सेस फ्रॉम देम, राइट? मतलब इतना ज़्यादा पूछना नहीं पड़ता. यू गो टू एनी पॉश लोकेलिटी इन, यू नो, सम ऑफ द बिग सिटीज, ट्राई टेकिंग अ फोटोग्राफ एंड यू विल सी द रिस्पॉन्स यू विल गेट ओवर देयर. आई हैव लर्न दिस अर्लियर, आई वुड, यू नो, जस्ट टेक फोटोग्राफ्स रैंडमली विदाउट आस्किंग, बट नाउ आई मेक अ पॉइंट, आई आस्क एंड यू नो ऑलवेज टेक अ फोटोग्राफ और वीडियो ओनली व्हेन आई आस्क देम. Jodhpur, the city known for its gigantic fort and the blue city. But in 2021, this now remains a small section of the city. I met Kuldeep Ji somewhere in the outskirts of the city at the Arna Jharna Museum. Komal Kothari and Vijayadan Detha, these two सोशियोलॉजी के स्टूडेंट रहे हैं बेसिकली. ओके. और वहीं से उनकी कॉलेज से ही ये लोग साथ हो गए थे. पढ़ने का बड़ा शौक़ था इन लोगों को, तो साहित्य को अच्छे से समझने लगे. तो इन लोगों ने, दोनों ने ये सोचा कि हम कहानी जैसी एक बहुत सिंपल विधा है उसको हम डॉक्यूमेंट करके और किस तरह से हम लोग उसको मैगजीन के रूप में छापें. तो ये अपने स्टोरी कलेक्शंस अलग अलग जातियों में जाते, लेडीज़ से, जेंट्स से, उनसे ये कहानियाँ इकट्ठी करते हैं. फिर लगा कि यार कहानियों और इसका कलेवर कैसे बढ़ाया जाए, तो उन्होंने कहा कि गीतों को थोड़ा रिकॉर्ड किया जाए और उसको लिख के और उसके अंदर छापा जाए साथ में. फिर म्यूज़िकल इंस्ट्रूमेंट के बारे में छापने लगे. तो इस तरह से धीरे धीरे उस जब लैंग्वेज के ऊपर जितनी चर्चाएँ होने लगी, तो उनको लगा कि यार ये तो इट्स होल वे ऑफ लाइफ, जिसके अंदर उन्होंने लोक वांग्मय से रिलेटेड हर चीज़, कथा, गाथा, वार्ता, शिल्प और भोजन, जितनी चीज़ें लोक फोकलोर में आ सकती हैं पॉसिबल, जो उनको उस वक्त समझ में आई, तो सारी बातें उसके अंदर समाहित कर दी. लिख तो दिया लेकिन करने का क्रम तो इतना तेज नहीं हो सकता था. कई जैसे जैसलमेर जाते थे तो पोखरण तक ही ट्रेनें जाती थी या बसें जाती थी, तो उसके बाद फिर उनको ऊँटों पर ऐसे जाना होता था. गाँव में जाके लोगों को पहले तो समझना, और वहाँ पे भी लोगों में भी डर था कि भाई ये क्या करेंगे हमारे साथ, ये रिकॉर्ड करते हैं कहीं रिकॉर्ड से हमारी आवाज़ तो नहीं छीन लेंगे. एक ऐसी व्यवस्था हुआ थी जहाँ पे कभी किसी ने कैमरा नहीं देखा, किसी ने रिकॉर्डर नहीं देखा, तो उनके लिए ये बहुत भय की बात थी. और कोई भी आदमी यदि कहीं जाके आपसे बात करे, वो समय बहुत डरावना भी था और लोगों को भय भी होता था, तो उसकी वजह से उनको बड़ी तकलीफ होती थी. पर फिर भी उन्होंने धीरे धीरे उनके साथ संबंध बना के और उन चीज़ों के डॉक्यूमेंटेशन को चालू किया, और उनको भी विश्वास हो गया कि नहीं, ये लोग पढ़ाई लिखाई के माध्यम से आते हैं और इनके पास ये काम है. तो ये जब बात धीरे धीरे विदेशों में फैलने लगी, तो और स्कॉलर्स आने लगे, और इसके स्कॉलरशिप के साथ साथ ये काम धीरे धीरे काफ़ी तेज़ी से बढ़ने लग गया, और इससे पूरे विश्व के अंदर राजस्थान की स्पेशली कलाओं को लेकर बहुत चर्चा में आने लगा. तो ये ओरल ये इस तरह से डॉक्यूमेंटेड है. मतलब ये पहले चूंकि एनालॉग ही चल रहा था,
इसमें गिनती नहीं कर सकते, लेकिन ऐसा मानना है कि कम से कम भी 10-20 हज़ार इश्यूज़ इसके अंदर लाइफ के होंगे, चाहे वो हवा के बारे में बात कर रहे हैं, चाहे ज़मीन के बारे में बात कर रहे हैं, चाहे मिट्टी के बारे में बात कर रहे हैं, चाहे दवा के बारे में बात कर रहे हैं। सॉन्ग्स ओनली या और इज इट? नहीं, टॉक्स भी हैं। देयर आर लाइक नॉट ओनली सॉन्ग्स, परफॉर्मिंग आर्ट मीन्स नॉट ओनली कंसिस्ट ऑफ सॉन्ग्स, बट देयर आर लाइक कथा, गाथा, वार्ता, जिनको आप बैलड्स, एपिक्स या लॉन्ग लेज, फोक टेल्स, प्रोवर्ब्स हमारे पास पड़ी है। पीपल लाइक अस टू सी दिस, इट्स या मतलब ये तो गोल्ड है, गोल्ड। अभी ये बिल्कुल फ्रेश है, इसमें हार्डली लुकिंग लाइक इट्स 10, मेरे ख्याल से 100 घंटे भी इसके पर काम नहीं हुआ होगा। बिकॉज एक तो क्या प्रॉब्लम आती थी कि इक्विपमेंट आ जाता था बट टेक्निकल लोग बाग नहीं मिलते थे, तो फिर ये चीज़ें एज इट इज़ पड़ी रह जाती थी। अब ये रिकॉर्डर्स हैं इनके, जैसे ये आप ऑडियो रिकॉर्डर्स हैं, इनके बैटरीज हैं, ये मतलब ये काफी अच्छा लग रहा देख के सब ना। हाँ, पर इसको ये पूरे इस ट्रांजिशन के अंदर मतलब रिटर्न, क्योंकि ओरल तो आपने रिकॉर्ड कर लिया लेकिन उसको आप फिर करेंगे कैसे, तो हर कैसेट के बारे में TOC टेबल ऑफ कंटेंट जो हमने लिखा है इसके अंदर। बट आई थिंक ये भी अभी जो आपने किया है कुछ सालों बाद ये भी इम्पोर्टेंट आर्टिफैक्ट्स आएंगे। हाँ बिल्कुल, तो ये ऑब्जेक्ट सारे अवेयर के रखने हैं हम लोग, इनको किसी को डिस्कार्ड नहीं करने, बिकॉज देयर इज एन प्रोसेस ऑफ यू नो लाइक हाउ हाउ डॉक्यूमेंटेशन, हाउ इट वाज फर्स्ट डन इन एनालॉग वे, फिर उसके बाद कैसे डिजिटाइज हुआ। हमारे जो नेक्स्ट जनरेशन के जो लोग हैं वो सब इसको बखूबी जाने, इसके महत्व को जाने, इसके आइडिया को जाने, इसकी मेथडोलॉजी को जाने, ताकि वो खुद भी करें। बहुत दिनों बाद मैं ये देख रहा हूँ सारी कैसे जिस टाइप की, क्योंकि मेरे घर पे तो जितनी थी वो तो पता नहीं कहाँ गई। हाँ हमारे लिए तो बहुत ये तो बहुत ही वैल्यूएबल है हमारे, दे आर द मोस्ट, और कितनी अच्छी चीज़ें इनके अंदर छिपी हुई होंगी। बस अब यहीं पे चूंकि अब इसके साथ इन दोनों की उम्र भी हो चली, लगभग ये दोनों 95 के आसपास, ये लोग 70 साल के आसपास की उम्र अटेंड करने लगे, और मैं यहाँ पे आते ही मैंने इन चीज़ों के बारे में थोड़ी पढ़ाई लिखाई चालू करी। तब एक दिन फादर ने आके मेरे को कहा, बोले मेरे लिए हमेशा मैंने शुरुआत से जो राजस्थान को म्यूज़िक के विंडो से देखा और म्यूज़िक के माध्यम से मैंने पूरे राजस्थान को सर्वे किया देखा, तभी मेरे को इतनी सारी चीज़ें मिल पाई। हो सकता है तुम्हारे लिए म्यूज़िक विंडो ना हो, और कुछ हो सकता है। बिफोर हिज डेथ इन द ईयर 2004, Komal Ji had already prepared the framework for a museum that instead of studying the dead, high-valued and antique objects, would work on the study of real-life objects. तो उसमें उन्होंने कहा कि हम उन ऑब्जेक्ट को स्टडी करेंगे जो हमारे नीड बेस्ड डेली लाइफ ऑब्जेक्ट हैं, नीड बेस्ड डेली लाइफ ऑब्जेक्ट। तो नीड बेस्ड डेली लाइफ ऑब्जेक्ट वो ऑब्जेक्ट हैं जैसे झाड़ू है, इट कम्स फ्रॉम वेजिटल हेड, ठीक है, और उसके बिना काम नहीं चल सकता, ये पक्का। आई पर्सनली वैल्यू द अबिलिटी टू डिराइव डाउन द मोस्ट कॉम्प्लेक्स एस्पेक्ट्स ऑफ लाइफ टू द सिंपलेस्ट फॉर्म। इट्स अमेजिंग हाउ अ सिंपल डेली लाइफ ऑब्जेक्ट लाइक ब्रूम कैन बी अ विंडो इनटू बोटेनिकल रिसोर्सेज इन डिफरेंट एरियाज बिकॉज दे आर मेड अप ऑफ ग्रास। एंड इफ यू गो अ लिटिल फर्दर, अ ब्रूम शेड्स लाइट ऑन एन इंटीग्रेटेड वर्ल्ड ऑफ ह्यूमन कस्टम्स एंड बिलीफ्स। What is pure and what is impure? What is auspicious and what is oppressive? It gives clear insights to some of the critical issues of our times. एक बड़ा दुर्भाग्य है हमारे यहाँ कि हम कल्चर और नेचर को अलग अलग तरह से देखते हैं। कल्चर को हम नेचर का पार्ट ही नहीं मानते, हमको नहीं पता है, इसलिए हम कहते हैं यार इसमें क्या बड़ा है, तो जंगल है। पर हमारे लिए एक एक पौधा जो है दैट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, और इसलिए हमने कोई भी चीज़ को यहाँ डिस्टर्ब नहीं किया। इसको आप देख रहे हैं कितना रफ दिखता है, लोग बाग आते हैं यार आप इसको हटा के यहाँ बना दो, हमने कहा सॉरी हम लोग ये नहीं कर सकते बिकॉज वी लव दिस नेचर, दिस इज़ लाइफ, इसको आप हटा दीजिए, आप यहाँ से आदमी सब चले जाएगा, जानवर सब चले जाएगा। सो म्यूज़ियम इज़ नॉट जस्ट अ प्लेस फॉर यू नो एंटीक्स और यूनिक और हाई मॉनेटरी वैल्यूज चीज़ें दिखा के आप लोगों को लुभा दें कि आप ये चीज़ है वो चीज़ है। ये जब चीज़ें हम लाइफ में से निकाल देते हैं, so what you left is a normal life, what you are left with is life, with the life, and that is the whole idea of this museum. जब हम दिल्ली से चले थे तब बारिश हो रही थी,
यहाँ पे बारिश का नामो निशान नहीं है, लेकिन थोड़ी सी चिड़ियों की आवाज़ आने लगी है और नेचर से क्लोज हो गए हैं हम, ऐसा कुछ महसूस हो रहा है। मुझे याद है जब मैं छोटा था तो मेरे घर में आंगन में दो पेड़ थे, मैं उनके ऊपर चढ़ने की कोशिश करता था, थोड़ा बहुत ऊपर तक पहुंच भी जाता था और मैं ये इमेजिन करने की कोशिश करता था कि ये मेरे दोस्त हैं और मैंने कुछ नाम भी दिए थे जो मैं भूल गया हूँ। बट कुछ दिनों बाद मुझे लगने लगा ये एबनॉर्मल सी बात है, ये क्या कर रहा हूँ मैं। जब आप ऐसी एटमॉस्फेयर में ऐसी सेटिंग में आते हैं तो आपको अब लगता है कि वो एबनॉर्मल नहीं था, वो काफ़ी नेचुरल चीज़ थी, उसमें कोई गलत बात नहीं है, आप पेड़ों को अपना दोस्त मान सकते हैं। अब दोस्त पराने चले ही हैं तो आगे देखते हैं और कौन कौन दोस्त मिलते हैं। चलिए फिर मिलते हैं मांगनियार से।